व्यूअर्स, दिस इज़ साद फ्रॉम शिकागो और आज मैं आपको ये बहुत बड़ा एक स्टॉर्म स्नो का आया है जो मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ। और ये अभी भी हो रही है और 24 आवर्स से कंटिन्यूस हो रही है और मज़ीद होती रहेगी। आज जनवरी 31 है और मैं आपको यहाँ पर लेकर आया हूँ शिकागो में। अच्छा, प्लीज़ डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब एंड लाइक माई चैनल। थैंक यू सो मच। तो मैं जा रहा हूँ यहाँ पर और आप देख रहे हैं स्नो कंटिन्यूस हो रही है और आपको मैं बताता चलूँ कि ये अभी मज़ीद 8-10 घंटे और होगी। ये देखें, ये थोड़ा सा प्रॉब्लम है यहाँ पर, मगर ये साफ है। बहुत मज़ा आ रहा है, बहुत इंजॉय कर रहा हूँ मैं और आप भी देखें। बहुत स्नो है। ये देखिए, ये आप देख सकते हैं और दरख्तों का ये हाल। गाड़ियों का
कम से कम ये 12 इंचेस है। इस दफ़ा थोड़ी ज़्यादा हो गई है। बस ये देखिए, ये हमारी स्ट्रीट है। गाड़ी फंस चुकी है और वो कोशिश कर रहा है निकालने की। तो मैं अगर इस तरफ जाता हूँ, ये देखें, ये स्नो में आप कबूतरों का, और ये जो पिजन्स हैं सारे कोल्ड ब्लडेड हैं, तो इनको कुछ नहीं होता सर्दी से। और ये हज़ारों की तादाद में है शिकागो। करीब से इनके पास ही जा रहा हूँ। स्नो हो रही है यहाँ पे। ये देखें, ये सारे पिजन्स उड़ चुके हैं इस वक्त।